हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है मेरे कुकिंग विद अंतिमा ऑफिशियल चैनल में। आज की रेसिपी है रसाज की कढ़ी, जो कि यूपी एमपी मतलब बहुत जगह बहुत ही फेमस है। आज हम उसको बनाएंगे। आप लोग देख सकते हैं, यहाँ मैंने एक कढ़ाई ले ली है। हालांकि मैं नहीं बना रही, मम्मी बना रही हैं। हमने बेसन डाला है, इसमें पानी डाल के पहले इसको अच्छा पूरा मैट कर देंगे, जिसमें जो लम्स रहते हैं वो लम्स न रहें इसमें। बहुत अच्छे इसमें देखिए हल्दी मैंने डाल दी है। इसको जब तक अच्छे से हाथ से फेरते रहेंगे जब तक इसके पूरे लम्स ना ख़त्म हो जाए। अब आप लोग देख सकते हो, मम्मी अब हाथ का यूज़ नहीं कर रही है, अब करछुल कर रही है, क्योंकि उसके लम्स अब धीरे धीरे ख़त्म हो रहे हैं। तो लम्स हमने कर दिए। अब इसको चलाते जाएंगे, कंटिन्यू चलाएंगे गाइस, जिससे कि नीचे जो कढ़ाई होती है उसमें लगे ना, और ये अच्छे से मतलब मैट हो जाए। कंटिन्यू गैस लगे रहेंगे। अब आप देखिएगा, अभी इसमें थोड़ा सा वो हो जाएगा। ये देखिए थोड़ा थोड़ा कढ़ैया में लगने लगा है। अब आप लोग देख ही सकते हो, ये देख लीजिए। ये देखिए पूरा मैट हो गया है। अब इसको मम्मी अच्छे से मतलब वो कर रही हैं, मतलब अच्छे से चला रही हैं, पूरा फेंट रही हैं, जिससे कि लम्स पूरे निकल जाए। ये देखिए हमने थाली ले ली है। थाली में पहले ऑयल को पूरा ग्रेस कर लेंगे, जिससे उसको काटने में और निकालने में आसानी रहेगी। ये मम्मी अब इसको निकाल के पूरा फैला रही हैं। मम्मी आज की ये रेसिपी मम्मी की है, क्योंकि ये मुझसे नहीं आती ना, इसलिए आज ये रेसिपी मैंने मम्मी से बनवाई। आप लोग भी ट्राई करिएगा, वाकई में ये रेसिपी बहुत अच्छी रहती है। रसाज की कढ़ी ये हमारे पापा जी को बहुत पसंद है। ये देखिए हमने टू एक थाली में नहीं हो पाता ना, इसलिए मैंने दो थाली में किया है। अब इसको थोड़ा सा ठंडा आ जाएगी तो फिर काटने में हमें आसानी होगी, और इसे निकाल भी सकते हैं। देखिए एक साइड हमने कढ़ैया रख दी है, जिससे कि ये भी कढ़ी का तड़का लगाना है ना। ये मम्मी इसको काट रही हैं। मम्मी स्पून से काट रही हैं, आपकी मर्ज़ी, आप चाहे स्पून लीजिए या चाकू लीजिए, आप किसी से भी काट सकते हैं। मम्मी को स्पून से आसानी हो रही थी, इसलिए काट रही थी। अब वो निकालेंगी। ये देखिए एक एक पीस निकाल, कितने अच्छे से निकल रहे हैं ना गाइस। मतलब कि रसाद जो होता है वो कितने अच्छे से बना हुआ है, कहीं बिगड़ा नहीं है, बहुत अच्छे से बना है। मम्मी एक एक पूरा निकाल रही हैं। अब इसमें ये कढ़ाई में ऑयल डालेंगी। ये देखिए दूसरी थाली का भी नहीं, जब तक तेल गर्म हो रहा है तो मम्मी सोच रही है दूसरी थाली का भी निकाल लें। इसको हम लोग सिरा लेंगे थोड़ा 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 करके। जब ये हल्का हल्का ब्राउन होने लगेगा तभी इसको निकाल लेंगे दोस्तों। अब आप लोग देख ही सकते हो हल्का हल्का, क्योंकि बेसन है तो पीला तो दिखता है, लेकिन हल्का हल्का ब्राउन होना चाहिए, ज़्यादा नहीं। और हल्का हल्का ब्राउन होगा तो निकाल लेंगे हम इसको एक टोकनी में। जैसे तेल वो अच्छे से, ये देखिए मम्मी निकाल रही हैं। और फिर दोबारा डालेंगे। ये देखिए मेरी बच्ची परेशान कर रही थी हम लोग को, तो मैंने इसको भी रिकॉर्ड कर लिया, खेल रही थी यहाँ पे। ये हम लोग का हो रहा है थोड़ा थोड़ा। जब मम्मा लोग किचन में काम करती है तो बच्चे ज़रूर परेशान करते हैं, क्या कर सकते इसके लिए। ये देखिए बस। अब ये देखिए हमने पूरा छान लिया है, एक टोकरी में निकाल लिया है।
अब हम कढ़ी की तैयारी करेंगे। कढ़ी बनाने की देखिए मैंने इसके ले लिया है 2 मीठी नीम, लहसुन, मेथी, कस्तूरी लाल मिर्च, 2 बड़ी कटिंग प्याज, हींग। ये देखिए करीब में इधर मम्मी ने लहसुन और कड़ी पत्ता डाल दिया था, लगी मिर्ची डाल दी उन्होंने, मेथी भी डाल दिया है। इसको हल्का जब ब्राउन हो जाएगा तो हम इसमें हींग डाल देंगे। प्याज को थोड़ा लास्ट में डाल लेंगे कि प्याज थोड़ा अच्छे ब्राउन हो जाते हैं तो उनकी सोनी सोनी खुशबू अच्छी आती है। ये मम्मी ने 2 बड़ी कटिंग प्याज डाल दी। इसको अच्छा मतलब लाल कर लेंगी। अच्छा लाल होने तक इसको भूनते ही रहेंगे। देख सकते हैं दोस्तों ये हल्का हल्का ब्राउन होने लगा है। अभी थोड़ा सा ब्राउन तक प्याज भी नहीं हुई है अच्छे से, तब अच्छे से ब्राउन हो जाए। जैसे जितना ही अच्छा लाल होगा जितना अच्छा होगा उतनी अच्छी कढ़ी बनेगी। तो मम्मी ने हल्दी डाल दी 2 स्पून। हल्दी को हल्का थोड़ा सा भूंज लेंगे प्याजों के साथ। ये देखिए मम्मी का हमारा एक रूल अलग है जिसमें वो पहले मठा डालती हैं और हल्का पानी डालती हैं और मठा पानी को मिक्स करके वो बहुत देर तक खौलाती हैं। मतलब कि जितना ये देर तक खौलेगा उतनी कढ़ी अच्छी बनेगी, हमारी मम्मी का कहना है। इसलिए मठा और पानी को बहुत देर तक खौलाइए, आपकी कढ़ी बहुत अच्छी रहेगी, बहुत अच्छी सोनी बनेगी। जब तक इधर हम लोग बेसन कर लेंगे, बेसन और मठा को मिक्स करेंगे। ये मम्मी ने 2 कटोरी डाल दिए बेसन। इधर कढ़ी में नमक भी डाल रही हैं। अब उसको पहले हाथ से पूरा मठा डालेंगी, पूरा चीज़ को अच्छे से फेंटेंगी। हमारी मम्मी का ये कि वो पूरा हाथ से ही करती हैं, जितना स्पून से नहीं हो पाता जितना अच्छा हाथ से होता है पूरा। वो देखो कितनी जल्दी कर रही हैं। जैसे कि मैंने गाइस बताया आप लोग को, मठा पानी मिक्स करके आप जितनी देर तक खौलाएंगे उतनी अच्छी आपकी कढ़ी बनेगी। इसलिए आप लोग जब कभी ट्राई करिएगा तो उसको अच्छे से बढ़िया खौलाइएगा। ये देखिए अच्छा खौल आ गया है, कितना अच्छा कलर दिख रहा है ना। ये देखिए मेरी बच्ची फिर आ गई दादी को परेशान करने। ये बैठी है, दादी को नहीं छोड़ती। मैं जब भी वीडियो बनाती हूँ मेरी बच्ची पहले आ जाती है, उसको भी हर काम करना रहता है मेरे साथ। तो ये देखिए हमारा अच्छा से खौल गया। अब मम्मी इसमें डाल रही हैं बढ़िया, जिसको अब चला देंगे जैसे कि ये पूरा मिक्स हो जाए। इसमें थोड़ा सा भी पानी ऐड करेंगे, क्या ना अभी थोड़ी पूरा खट्टा खट्टा तो उसमें पानी थोड़ा ऐड करना चाहिए। पानी ऐड कर देंगे। अब पानी जब भी डालेंगे गाइस तो गर्म करके डालेंगे, क्या ना थोड़ा ये कढ़ी रहती है, पानी में गर्म पानी डालेंगे इसको अच्छा रहता है, कढ़ी फटती नहीं है, मतलब उस पर जो रबड़ी रबड़ी होती है वो नहीं आती है गाइस। इसलिए पानी जब भी डालें हल्का कुनकुना करके डालें। ये साइड मेरी मम्मी देखिए गर्म करके पानी डाल रही हैं, ठंडा बिल्कुल नहीं डाल रही वो। अब इसके उबाल आने तक इसको ऐसे ही रखेंगे। इसमें धीरे धीरे उबाल जब आने लगेगा ये देखिए गाइस, इसमें धीरे धीरे हल्की हल्की उबाल आने लगी, आप लोग देख सकते हैं। तो गाइस आप लोग देख सकते हो इसमें हल्की हल्की उबाल आने लगी है। ये देख लीजिए बढ़िया अच्छी, कितनी अच्छी लग रही है ना देखने में। वह इसका कलर भी बदलेगा जैसे जैसे इसकी उबाल आती जाएगी, हल्का हल्का कढ़ी का कलर बदलने लगेगा। हमने इसमें ना कलर मिर्च डाली है
ना धनिया पाउडर डाला, कुछ नहीं। तो अगर आप लोग कभी बनाइएगा ऐसे ही बनाइएगा, आपकी रसाज कढ़ी बहुत अच्छी बनेगी। ये देख लीजिए हल्की तेज उबाल आने लगी है। हल्का सा एक बार चला देते हैं इसमें, इसे नीचे जो कढ़ाई है इसमें लगे ना। देखिए गाइस कढ़ी कलर कैसे बदल गया है। अब इसमें डाल देंगे। और गाइस एक बात और, जब कढ़ी आपकी पक जाएगी तभी आपको ये रसाज डालना है। अगर आप कढ़ी को उबालते समय डालेंगे तो ये जो आपकी रसाज है उससे पूरा घुल जाएगा, फिर वो अच्छी टेस्ट नहीं आएगा। इसलिए आप जब भी कढ़ी बन जाए गैस को बंद करके तब आप इसको डालिएगा, तो ये अच्छे पीसेस मतलब स्लाइस में रहेंगे। आप जैसे डालोगे वैसे ही रहेंगे। ठीक है गाइस, तो आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो मेरे चैनल को सपोर्ट करिएगा, लाइक एंड शेयर सब्सक्राइबर। ठीक है, आप लोग भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। ठीक है, बाय बाय, राधे राधे, जय माता दी गाइस।